बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज और आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क भर का मौसम कैसा रहेगा और मुल्क भर के मौसम में अचानक से होने वाली बड़ी तब्दीलियों के हवाले से बड़ी अपडेट के साथ हाज़िर हूँ। महकमा मौसमियात डॉक्टर हनीफ की तारीख के मुताबिक आने वाले मज़ीद 8 से 10 रोज़ के दौरान मुल्क के बेशतर इलाकों में गर्मी की शिद्दत में मज़ीद इजाफा होगा, जिसके बायस दिन के दर्जा हरारत 40 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड होने का इम्कान है, जो कि मामूल से कुछ ज़्यादा है। तफसीलात के मुताबिक आने वाले दिनों के दौरान बारिशों के सिलसिले महदूद रहेंगे। मुल्क के बालाई और वस्ती इलाकों में खुनकी का एहसास बढ़ेगा। रात के दर्जा हरारत भी कुछ कमी होगी, अलबत्ता वस्ती और जनूबी पंजाब और सिंध के बेशतर इलाकों और बलूचिस्तान में मौसम खुश्क और गर्म रहेगा। इस दौरान किसी खतर का बारिश का इम्कान नहीं, जबकि कमज़ोर मगरबी सिलसिलों के बायस मुल्क के कुछ बालाई इलाकों कश्मीर, गिलगित-बल्तिस्तान, खैरतुनखा, शुमाल मशरक़ी बालाई पंजाब और खित्तो पटवार के मुख्तलिफ इलाकों में और बालाई वस्ती बलूचिस्तान और शुमाली बलूचिस्तान और सिंध के ज़ेरी इलाकों में सिर्फ चंद मकामात पर बादल बन सकते हैं और गरज चमक के साथ बारिश का इम्कान मौजूद है, जबकि इस दौरान बारिशों के ये सिलसिले काफ़ी कमज़ोर हैं, जिसके बायस ये महदूद पैमाने पर बारिश का बायस बनेंगे। जबकि इस दौरान बारिशों के लंबे ताकतवर सिलसिले अब आने वाले दिनों के दौरान आने का इम्कान नहीं। आने वाले दिनों के दौरान दर्जा हरारत मामूल से कुछ ज़्यादा रहने का इम्कान है।